अगर आप फैंटेसी के दीवाने हैं और साथ में धमाकेदार एक्शन चाहते हैं तो ये आपके लिए है। एपिसोड 5 महायुद्ध। बलसुर ने अपनी पूरी ताकत और सेना अर्जुन के खिलाफ झोंक दी। दोनों सेनाओं के टकराने से युद्ध का मैदान कांप उठा। अर्जुन ने बहादुरी से अपना पूरा दम लगा के लड़ाई लड़ी, लेकिन बलसुर के पास एक आखिरी चाल बाकी थी। जादुई जाल में फंसकर लग रहा था कि अब सब खत्म हो जाएगा। जैसे ही सूरज डूबने लगा, अर्जुन ने सूर्यदेव को याद किया। दिव्य ऊर्जा से भरपूर अर्जुन ने प्रकाश का एक तीर छोड़ा। तीर आसमान से होते हुए बलसुर और उसकी सेना को एक भयानक विस्फोट में राख कर दिया। जीत अर्जुन की हुई, लेकिन युद्ध का दर्द हवा में घुल गया। और भी ऐसे महाक्षणों के लिए पूरा एपिसोड देखें। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपनी फैंटेसी की प्यास बुझाने के लिए।